कि आपको भी मेरी तरह फूल पत्तियों का साथ और उनकी खूबसूरती अट्रैक्ट करती है, उनका साथ आपको पसंद है, तो ज़्यादा कुछ नहीं, आप अपने फ्लावर प्रेजेंटेशन के पैशन को डेवलप कर सकते हैं। ज़्यादा कुछ खर्चा नहीं, अपने आसपास की फूल पत्तियों को इकट्ठा करके बहुत खूबसूरत फ्लावर प्रेजेंटेशन रेडी कर सकते हैं। बहुत कम खर्च में इस पैशन को आप डेवलप कर सकते हैं एंड इनटू प्रोफेशन में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। और इन सब के लिए अगर आप हमारी कम्युनिटी से जुड़ना चाहते हैं तो व्हाट्सएप लिंक नीचे दिया गया है, आप ज़रूर से हमसे कनेक्ट कीजिए। देखिए, ये छोटे से फ्लावर वैस में मैंने ये पीले फूल सजा